أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معزز علماء کرام, بزرگان دین, دینی ملی بھائیو, آج کے اس درس میں یا اس پروگرام میں میں ایک چیز کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں جو دین کی اصل ہے اور بنیاد ہے. اگر وہ چیز صحیح نہ ہو تو انسان کے تمام اعمال کی کوئی حیثیت نہیں ہے. آپ لاکھ نماز پڑھیں اور جو چیز میں بیان کرنے جا رہا ہوں اس کے اندر خلل ہو, کمی ہو, اس میں سے کسی چیز کا اگر آپ انکار کر دیں تو آپ کی نماز, آپ کے اعمال صالحہ کا کوئی اعتبار نہیں ہے. وہ چیز ہے عقیدہ. آپ علماء کرام سے, اہل علم سے یہ عقیدہ کے بارے میں سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ عقیدہ بہت اہم چیز ہے, بنیاد کی حیثیت ہے. اگر عقیدہ نہیں, صحیح نہیں, تو آپ کی عبادت, آپ کے اعمال قابل قبول نہیں. افہام و تفہیم کے انداز میں میں اپنے بھائیوں سے, بزرگوں سے کچھ باتیں, کچھ مسائل عقیدے سے متعلق بیان کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ آپ لوگ سنیں گے اور اپنے اپنے عقائد کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں گے. عقیدہ ایک علم ہے, جیسے کہ حدیث ایک علم ہے, فقہ ایک علم ہے, تفسیر ایک علم ہے, ایک دینی علم ہے جس کو بہت سارے لوگوں نے علم عقیدہ کہا ہے, علم عقیدہ. اور الحمدللہ آج سعودی یونیورسٹیوں میں عقیدے پہ ماجستیر, دکتورا وغیرہ کی ڈگریاں دی جاتی ہے. ہمارے ہندوستان وغیرہ میں شاید نہیں ہے, اسلامک اسٹڈیز کے نام سے پڑھاتے ہیں اور ڈگریاں دیتے ہیں, لیکن سعودی عربیہ کے اندر, بعض گلف کنٹری کے اندر ماشاءاللہ عقیدے پر کافی زور دیا جاتا ہے, کیونکہ یہ اصل ہے, اصل دین ہے, دین کا خلاصہ ہے, دین کا نچوڑ ہے. اور تمام مسائل میں یہ مسئلہ, تمام علوم میں یہ علم بہت ہی اہم ہے. اور میں نے بتایا کہ اگر اس کے اندر گڑبڑی ہے تو پھر آپ کے باقی اعمال کے اندر گڑبڑی متعین ہے. عقیدہ کسے کہتے ہیں؟ عقیدہ یہ عقد سے ہے. عربی زبان میں عقد کہتے ہیں کسی چیز میں گرہ لگانے کو. جو لوگ ہیں جانتے ہیں ماشاءاللہ ہمارے محترم بھائی دوست, کہ جب کسی چیز کو مضبوطی کے ساتھ باندھنا ہو تو اس میں گرہ لگا دیتے ہیں, اور بسا اوقات ایک سے زیادہ گرہ لگاتے ہیں تاکہ اس چیز کو کوئی کھول نہ سکے. گرہ کو کہتے ہیں من العقد. ایک مضبوط چیز ہے, ایک ٹھوس چیز ہے, ٹھوس چیز ہے, اسی کو عقد کہتے ہیں. یہ لغوی معنی ہوا, یعنی عربی زبان میں یہ معنی ہے, لیکن اصطلاح میں یا قرآن اور حدیث میں عقیدہ کس کو کہتے ہیں؟ عقیدہ کہتے ہیں اس ایمان جازم کو, اس مضبوط اور مستحکم چیز کو جو انسان, جس پر انسان کو چلنا ہے
जिस पर इंसान रहते हुए अकीदे के मसाइल को साबित करता है, मजबूत चीज है, ठोस चीज है, आपका ईमान और जाजिब हो, आपका एतकाद बिल्कुल ठोस हो, उन मसाइल पर जो जिन्हें अकादी मसाइल कहा जाता है, जिन मसाइल को कहा जाता है ये मसाइल, इन मसाइल का ताल्लुक अकीदा से है। ये अकीदा या इल्म अकीदा के बहुत सारे नाम हैं। एक नाम है इसका मशहूर नाम है अकीदा, इसी को एतकाद कहा जाता है, इसी को सुन्ना भी कहा जाता है। एक सुन्ना से मुराद हदीस है, या सुन्ना से मुराद वाजिब नहीं बल्कि मुस्तहब है, सुन्नत है, और एक सुन्नत से मुराद अकीदा होता है, अकीदा। इसीलिए बहुत सारे अहले इल्म ने सुन्ना नाम से किताब लिखी है, किताब सुन्ना, और उसके अंदर अकादी मसाइल, अकीदे के मसाइल उसके अंदर मजबूत मौजूद है। जैसे कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने किताब लिखी है किताब सुन्ना के नाम से, और उसके अंदर सिर्फ अकीदे के मसाइल है। इमाम अहमद बिन हम्बल के बेटे ने एक किताब लिखी है किताब सुन्ना के नाम से, इमाम अहमद बिन हम्बल के बेटे अब्दुल्लाह बिन इमाम अहमद बिन हम्बल, और उसके अंदर अकीदे के मसाइल, और बहुत सारे लोगों ने लफ्ज़ सुन्ना से किताब लिखी है और उसके अंदर अकीदे के मसाइल है। एक नाम इसका है तौहीद, ये भी बहुत मशहूर नाम है तौहीद, कि इंसान को मुवाहिद होना चाहिए, तौहीद परस्त होना चाहिए। इसका एक नाम है अल ईमान, कि आपका ईमान सही हो, आपका ईमान ठोस हो, मजबूत हो, आपके ईमान में किसी किस्म की कोई कमी ना हो। इसका एक नाम है अशरिया, अशरिया इसका नाम है, और इसके अलावा और बहुत सारे नाम हैं। ये तमाम अस्मा, ये तमाम नाम इस बात पर दलालत करते हैं कि इंसान पर जिन चीजों का ईमान लाना वाजिब और जरूरी है, शरीयत ने जिन जिन चीजों पर ईमान लाने को वाजिब करार दिया है, उन तमाम चीजों पर उसका एतकाद हो, मजबूत एतकाद हो, मजबूत ईमान हो, और उसके अंदर किसी किस्म की सुस्ती और काहिली अल्लाह तबारक व तआला को मंजूर नहीं। मजबूत हो आपका ईमान। मैं आपको बता दूं एक अहम चीज कि अकीदा सबसे अहम है, और मैंने बताया कि यह बुनियाद की हैसियत है। जैसे आप घर बनाते हैं तो उसकी बुनियाद मजबूत होना चाहिए, बुनियाद नहीं है तो आप घर नहीं बना सकते, यह तो अपनी जगह मुसल्लम है। लेकिन अकीदा के मसाइल या अकीदा बनाना या आपका ईमान जाजिम किसी मसले पर हो, यह बहुत ही आसान चीज है, बहुत आसान चीज है। इसके लिए आपको ना वजू बनाना है, ना इसके लिए आपको 5 मरतबा मस्जिद आना है, ना इसके लिए आपको ज़कात अदा करना है, ना इसके लिए मारपीट करना, कुछ नहीं करना है। करना क्या है कि अल्लाह तबारक, बहुत आसान है, अल्लाह तबारक व तआला ने जिन जिन चीजों पर ईमान लाने का हुक्म दिया है, जिन जिन चीजों को मजबूती के साथ थामने का हुक्म दिया है, उन तमाम चीजों पर आपका ईमान हो, आपका एतकाद हो, आप उन चीजों को साबित करें और उनमें से जर्रा बराबर किसी चीज का इनकार ना करें, यही अकीदा है। अल्लाह ने बयान किया कि फला चीज पर तुम्हारा ईमान होना चाहिए, आपका ईमान हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अगर उनमें से किसी चीज का जर्रा बराबर इनकार करते हैं तो आपका अकीदा कमजोर हो जाएगा और आपका अकीदा कभी मजबूत नहीं होगा। वो मसाइल क्या है मेरे भाइयों, अकीदे के मसाइल क्या क्या हैं? अकीदे के मसाइल में सबसे अहम मसाइल 6 हैं जिनको अरकान ईमान कहा जाता है। जैसे कि हदीस जिब्रील में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
साहब इकराम के साथ मस्जिद नबी में बैठे हुए थे। जिब्रील अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में तशरीफ लाए और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत सारे सवालात किए। उनमें एक अहम सवाल यह था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखबिरनी मल ईमान, हमें बताइए कि ईमान क्या चीज है। इंसानी शक्ल में आए थे साहब इकराम को सिखाने के लिए, बताने के लिए कि ईमान किसे कहते हैं, इस्लाम किसे कहते हैं, एहसान किसे कहते हैं, कयामत की निशानियां क्या है, कयामत कब कायम होगी, ये तमाम मसाइल, अहम अहम अकीदे के मसाइल बताने के लिए जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर उन्होंने कुछ सवालात किया। उनमें से एक सवाल ये किया कि ईमान क्या चीज है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कल ईमान व अन तुमिना बिल्लाह, ईमान ये है कि तुम्हारा अल्लाह पर मुकम्मल ईमान हो, व मलाइकाती ही अल्लाह के फरिश्तों पर तुम्हारा ईमान हो, अल्लाह के रसूलों पर ईमान हो, अल्लाह की किताबों पर ईमान हो, कयामत के दिन पर जिसको यौम आखिर कहा जाता है उस पर ईमान हो, और तकदीर पर ईमान हो, चाहे तकदीर अच्छी हो या बुरी हो। ये छह चीजें जिसको अरकान ईमान कहा जाए। अगर आपसे कोई पूछे कि अरकान ईमान कितने हैं, आप कहेंगे अरकान ईमान छह हैं। क्या क्या हैं? अल्लाह पर ईमान, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान, अल्लाह के रसूलों पर ईमान, अल्लाह की किताबों पर ईमान, और कयामत के दिन पर ईमान, और तकदीर पर ईमान, तकदीर चाहे अच्छी हो या बुरी हो। ये सबसे अहम ईमान के मसाइल हैं, ये अकीदे के मसाइल, ईमानियात। यहां मैं आपको बता दूं कि हमारी शरीयत के अंदर दो चीजें हैं। एक चीज है जिन चीजों को हम दिल से अपने बातिन से मानते हैं, एतकाद रखते हैं, जो बातिनी चीजें हैं, जो जाहिरी नहीं है उसको ईमानियात कहते हैं, और जो जाहिरी चीजें हैं शरीयत ने उसको इस्लाम कहा है। जाहिरी चीजें नमाज है, रोजे हैं, अब देखें ईमान बिल्लाह, ये ईमान है, ये जाहिरी नहीं है। ईमान बिल मलाइका, ईमान बिल रसूल, ईमान बिल मल कुतुब, ईमान बिल यौमिल आखिर, ईमान बिल कज़ा वल क़द्र, ये जाहिरी चीजें नहीं है बल्कि बातनी चीजें हैं। इस्लाम किसे कहते हैं? इस्लाम जाहिरी चीजों को कहते हैं, जाहिरी चीजें आपकी नमाज, रोजा, हज, ज़कात, ये जाहिरी चीजें हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सवाल किया, आपने जवाब दिया, उसके बाद जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं सदक़त या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने सच कहा। सहाबा इकराम को यह बहुत ही अजीब लगा कि एक आदमी है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं, फिर सवाल करने के बाद मुहर लगाते हैं कि आपने सच कहा। बहुत ताजी हुआ सहाबा इकराम को। मैं उस लंबी हदीस की तरफ नहीं जाना चाहता, मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि ईमान के मसाइल क्या हैं। ईमान के सबसे अहम मसाइल हैं ये छह ईमान के अरकान, ये छह ईमान के अरकान, ये ईमान के मसाइल हैं। अगर आप गौर करेंगे तो आपको मालूम होगा कि जितने भी ईमानियात हैं, जितने भी अकीदे के मसाइल हैं, इन्हीं छह चीजों पर इन्हीं छह चीजों के अंदर दाखिल हैं, और कुछ ही मसाइल रह जाते हैं जो अकदी मसाइल में अहले इल्म ने शुमार किया है। तो आपको सबसे पहले इन छह चीजों के बारे में जानना है, और मैंने एक अहम चीज बताई आपको कि ईमानियात या अकायद या एतकादात, ये आपको इसके लिए बहुत ज्यादा मेहनत नहीं करनी है। आपको सिर्फ ईमान रखना है, साबित करना है, अकीदा बनाना है, और आपको अलग से एक्स्ट्रा कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अहम यह है कि यह बुनियाद की हैसियत से है, अगर आपकी बुनियाद सही नहीं है तो आपके फरो जो ऊपर की चीजें हैं, जिसको इस्लाम कहा जाता है, जिसको इस्लामियात कहा जाता है, जिसको आमाले सालिहा कहा जाता है, उन चीजों का कोई एतबार नहीं होगा। पहली चीज ईमान बिल्लाह, ये अकीदे का सबसे अहम और अकीदे का खुलासा है, अल्लाह पर ईमान लाना। अल्लाह पर ईमान लाना, अल्लाह पर ईमान क्या है? अल्लाह के वजूद पर ईमान लाना कि अल्लाह ताला मौजूद है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा,
अल्लाह तबारक व ताला की जात पर ईमान लाना कि अल्लाह ताला की जात है, एक हकीकी जात है, और अल्लाह ताला की जात, अल्लाह ताला का वजूद अजली है, हमेशा से है और हमेशा रहेगा। अल्लाह तबारक व ताला के मुतअद्दिद काम हैं, अफआल हैं, उन अफआल में आपका ईमान हो कि अल्लाह तबारक व ताला के ये अफआल हैं, अल्लाह ताला के ये काम हैं, अल्लाह तबारक व ताला इन कामों को करता है और इन कामों में, अल्लाह के इन कामों में कोई शरीक नहीं है। जैसे पैदा करना अल्लाह ताला का काम, रोजी देना अल्लाह ताला का काम, नफा देना अल्लाह ताला का काम, नुकसान देना अल्लाह तबारक व ताला का काम, बारिश नाजिल करना अल्लाह तबारक व ताला का काम, ये सब काम है अल्लाह तबारक व ताला का। इन कामों को अल्लाह के लिए साबित करना ये तौहीद है, और अगर इन कामों में अल्लाह के अलावा किसी और को शरीक किया या इन कामों को अल्लाह के अलावा किसी और की जानिब आपने मंसूब कर दिया तो आपका ईमान खतरे में है, आपका अकीदा खतरे में है। तो अल्लाह के जात पर ईमान, अल्लाह के वजूद पर ईमान, अल्लाह के कामों पर ईमान, और अल्लाह के बहुत सारे नाम हैं, उन नामों को अल्लाह के लिए साबित करना, अल्लाह तबारक व ताला की बहुत सारी सिफतें हैं, उन सिफतों को अल्लाह तबारक व ताला के लिए साबित करना। अल्लाह ताला के लिए हम साबित करेंगे कि अल्लाह ताला का नाम है अल्लाह, अल्लाह का नाम है अर्रहमान, अल्लाह का नाम है अर्रहीम, अल्लाह तबारक व ताला का नाम है अल मलिक, अल कुद्दूस, अस्सलाम, अल मुमिन, अल मुहैमिन, अल अजीज, अल जब्बार, अल मुतकब्बिर। ये अल्लाह ताला के बहुत सारे नाम हैं, बहुत सारे नाम हैं। मशहूर यह है कि अल्लाह के 99 नाम है, जो गलत है, गलत है। अल्लाह के बहुत सारे नाम हैं। अगर आपसे कोई सवाल करे कि अल्लाह के कितने नाम हैं, आप कहेंगे, फौरन कहेंगे कि अल्लाह के 99 नाम है, गलत। अल्लाह के बहुत सारे नाम हैं। अल्लाह के नामों में से 99 नाम का एहसास करना, हिफ्ज करना, माना और मफहूम समझना, यह बाइस सवाब है। और सवाब यह है कि अगर किसी ने अल्लाह के 99 नाम याद कर लिया, ऐसा कर लिया, और उसके मुताबिक अमल किया, उसके मुताबिक दुआ किया, तो अल्लाह ताला उसे डायरेक्ट जन्नत में दाखिल कर देगा। इन्ना लिल्लाहि तिसअतन व तिसईना इस्मन मिअतन इल्ला वाहिदा मन अहसाहा दखला। इधर उधर नामों के चक्कर में ना पड़ो, अल्लाह के नामों को याद करो। और अगर अल्लाह के तमाम नामों को याद नहीं कर सकते तो कम से कम 99 नामों को याद करो। उसका माना क्या है उसको भी याद करो, समझो, और उसके मुताबिक आप अमल करें, और उसके मुताबिक अल्लाह तबारक व ताला, अल्लाह तबारक व ताला को आप पुकारें, अल्लाह ताला से मांगें। ये अल्लाह तबारक व ताला पर ईमान लाने का की एक शक्ल है कि अल्लाह ने अपने लिए कुरान करीम में और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस में अपने रब के लिए जिन जिन अस्मा व सिफात को साबित किया है, उन अस्मा व सिफात को हम अल्लाह ताला के लिए मिन व अन साबित करेंगे। इसको कहते हैं तौहीदुल अस्मा व सिफात, इसको कहते हैं तौहीदुल अस्मा व सिफात। अगर आपका ये तौहीद अस्मा व सिफात, अल्लाह के नामों को, अल्लाह की सिफतों को आप नहीं जानेंगे, और उन नामों को और सिफतों को अल्लाह के लिए साबित नहीं करेंगे, तो क्या होगा मेरे भाइयों? अल्लाह ताला को सही तौर पर आप समझ नहीं सकते, अल्लाह की मारिफत आपको हासिल नहीं होगी, अल्लाह तबारक व ताला की सही तौर पर आप इबादत नहीं कर सकते। यह भी बहुत आसान है, हम अल्लाह के वजूद को साबित करेंगे, अल्लाह की जात को साबित करेंगे, अल्लाह के कामों को साबित करेंगे, और अल्लाह तबारक व ताला के नामों को, अल्लाह ताला की सिफतों को साबित करना है। सिर्फ एतकाद बनाना है कि अल्लाह ने जिन जिन अस्मा और सिफात को, जिन जिन फेलों को, अफाल को अपने लिए साबित किया है, उन चीजों को हम अल्लाह ताला के लिए साबित करेंगे। बस साबित कर दिए, अल्लाह अल्लाह है, अल्लाह है, रहमान है, रहमान है, खालिक है, खालिक है, राजिक है, राजिक है। जब खालिक मान लिया तो हमारा एतकाद हो गया कि अल्लाह के अलावा कोई पैदा करने वाला नहीं है, वही बच्चा देने वाला है, वही बच्ची देने वाला है, वही इंसान को देता है, और जिसको जिसको चाहता है अल्लाह तबारक व ताला बांझ बना देता है। अब आपके दरगाह में कोई आपको नहीं दे सकता, आपका कितना ही बड़ा आलिम हो, फाजिल हो,
कोई भी हो, आपको बच्चा नहीं दे सकता अगर वो देना ना चाहे तो, क्योंकि ये काम उसका है, किसी और का, मुजाविर का नहीं है, पीर का नहीं है, फकीर का नहीं है, जिंदों का नहीं है, मुर्दों का नहीं है, रोजी वही देता है, उसके अलावा कोई रोजी नहीं दे सकता। इसलिए रोजी मांगना हो तो उसी अल्लाह से मांगे। उसके बाद जो सबसे अहम तौहीद है, वो तौहीद ये है कि आप सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करें, आप जो भी काम करें अल्लाह के लिए, अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए, और इसी अहम काम के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमें पैदा किया है। वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। किसी को खुश करना मकसूद ना हो, अपनों को नहीं, गैरों को नहीं, जिंदों को नहीं, मुर्दों को नहीं, यहां तक जब भी कोई काम आप करें अच्छा समझ करके सवाब के लिए, तो उस काम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करना भी मकसूद ना हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना, मस्जिद रसूल क्यों जाते हो मेरे भाइयों? अल्लाह के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए। नमाज क्यों पढ़ते हो? अल्लाह को राजी करने के लिए। नबी पर दुरूद क्यों पढ़ते हो? अल्लाह को राजी करने के लिए। नबी पर हम दुरूद भी पढ़ते हैं तो अल्लाह को राजी करने के लिए। नबी के लिए दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद। अगर इस चीज में, एतकाद में जर्रा बराबर कोई कमी हुई, तो फिर आप जान जाएं कि आपके बाकी आमाल, बाकी मेहनतें, कोशिशें, ये हुकूकुल इबाद और फला ये सब के सब बर्बाद हो जाएंगे। इसलिए आपकी हर चीज अल्लाह तबारक व तआला के लिए हो। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमदा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक, कोई शरीक नहीं अल्लाह ताला का। बिस्मिल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाहुम्मा ला इलाहा इल्लल्लाह, बिस्मिल्लाह, अल्लाह अकबर, ये सब क्या है मेरे भाइयों? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिका, अल्लाहुम्मा वा अस्तकदिरुका बिकुदरतिक वा तवक्कल अलल हय्यिल लजी ला यमूत, उस पर भरोसा करना जो नहीं मरता है। अल्लाह के अलावा किसी की भी इबादत करना, अल्लाह के अलावा किसी की तरफ कोई चीज जो अल्लाह के लिए खास है मंसूब करना, यह हमाकत के अलावा, बेवकूफी के अलावा कुछ भी नहीं है। वइदा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब, यहां पे मैं आपको एक चीज बता दूं कि अल्लाह तबारक व तआला के लिए साबित है कि अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है। कैसे? अल्लाह ताला की शायन शान, ये असल अकीदा है, उम्मुल अकायद है। एक औरत, एक लौंडी बकरियां चराया करती थी एक सहाबी की, और एक भेड़िया आया और उसने एक बकरी उठा लिया। सहाबी को बहुत गुस्सा आया, उसने उसे एक चाटा मार दिया, उस औरत को। उसके बाद ये सहाबा किराम का तरीका था मेरे भाइयों कि जब भी उससे कोई सहाबा किराम से गलती होती, सहाबा किराम फौरन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते उस गलती के कफारे के लिए। हमें तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं जाना है क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान नहीं है, किसी के पास नहीं जाना है। जिसके साथ आपने गलती की है उसी के पास जाइए और उससे माफी तलाफी करवा लें, यह असली है। किसी भी इमाम के पास नहीं जाना है गलती का इकरार करने के लिए, हराम है, गलत है, कुरान और हदीस के खिलाफ है। बहुत सारे लोग गलती करते हैं और इमाम साहब के पास जाते हैं, कुछ हदिया तोहफे तहाइफ देते हैं कि मुझसे गलती हो गई, ऐसा कर दी, नहीं गलत है, किसी के पास नहीं जाना है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि यह हदीस है, कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला बंदों से मिलेगा, एक एक करके मिलेगा। हदीस में है, लैसा बैनहु व बैनहु तुर्जुमान, कोई तर्जमान और ट्रांसलेटर नहीं होगा, डायरेक्ट अल्लाह ताला आएगा। अल्लाह ताला कहेगा तुमने ये किया, तुमने ये किया, ये गलती की, ये गुनाह किया, और कहेगा अल्लाह ताला, देखो ये गुनाह जो तुमने किया था ये मेरे और तेरे अलावा कोई नहीं जानता है, सिर्फ मैं जानता हूं और तुम जानते हो, तुमको तुमने किसी को बताया नहीं। आज बहुत सारे लोग, पहले हम ऐसे थे, पहले वैसे थे, पहले डॉन थे, अल्लाह ने हिदायत दे दी, कोई बयान करने की जरूरत नहीं है, ये सलफ सालिहिन का तरीका नहीं है। आपने तौबा की, अल्हम्दुलिल्लाह, बार बार तौबा कीजिए, बार बार इस्तगफार कीजिए। एक मरतबा, हम में से बहुत सारे लोग ये समझते हैं हमने एक मरतबा तौबा कर लिया काफी है, नहीं, बार बार तौबा करो, खास करके बड़े बड़े गुनाह, बड़े बड़े जराइम, बड़े बड़े जुल्म आपने जो किए हैं लोगों पर, उसके लिए बार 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 तौबा कीजिए, इस्तगफार कीजिए, हो सकता है अल्लाह ताला आपको माफ कर दे। बार बार कीजिए,
कोई बुराई करके किसी के सामने बयान ना कीजिए। और बहुत सारे लोग गुनाह करके ऐसे कान पकड़ते हैं, ऐसे ऐसे करते हैं, तौबा तौबा, नहीं ये तरीका नहीं है मेरे भाई। गुनाह करके अल्लाह तबारक व तआला का दरबार खुला हुआ है, उससे माफी तलब कीजिए। साहब जाते हैं अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल मुझसे गलती हो गई, मैंने मार दिया इसको। तो हमारे नबी करीम साहब इतने रहीम और इतने करीम थे, गरीबों के लिए बिलखसूस, गुलामों के लिए, लौंडियों के लिए, कुछ भी होता चलो गुलाम आजाद कर दो, मिस्किन को खाना खिला दो, 60 मिस्किन को खाना खिला दो, नहीं खिला सकते हो तो रोजा रखो। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था, ये इस्लाम है। कोई भी कफारा ऐसा नहीं है जिसमें है कि आप गुलाम आजाद करें। क्यों? गुलाम को जो सताया जाता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको गुलामी से, उस इंसान को गुलामी से आजाद करने के लिए आपने बताया है अल्लाह के हुक्म से। फला को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम आपने आजाद कर दिया, आपने आजाद कर, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है मेरे भाइयों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत को बुलाया और कहा कि बताओ कि ऐन अल्लाह, अल्लाह कहां है? उसने कहा अल्लाह फिस सम, ऊपर ऊपर है अल्लाह ताला। यही अकीदा हर मुसलमान का होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने लिए साबित किया, हम साबित करेंगे कि अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है। कैसे? अल्लाह की शाया निशान, उसकी कैफियत हमें मालूम नहीं है। क्या अल्लाह ताला हर जगह नहीं है? हर जगह क्या है? अल्लाह ताला का इल्म है, अल्लाह ताला की मदद है। अल्लाह तबारक व तआला के लिए हम सिफते इस्तिवा, सिफते सिफते आला या उलू हम अल्लाह के लिए साबित करेंगे कि अल्लाह ताला हमेशा से ऊपर है। लेकिन वहां यह भी साबित करेंगे कि अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया ला तहज़न इनल्लाह माना, ये मनहज है मेरे भाइयों। अल्लाह ने जो चीज साबित किया उसको हम साबित करेंगे। अल्लाह ने कहा कि मैं सबसे ऊपर हूं, अर्श पर मुस्तवी हूं, और रहमान वाला अर्श इस्तवा, हमारा एतकाद बन गया कि अल्लाह तबारक व ताला अर्श पर मुस्तवी है। अल्लाह ने कहा कि मैं बंदे से करीब होता हूं, तो अल्लाह के लिए हम सिफत कुर्ब भी साबित करेंगे कि अल्लाह ताला बंदों से करीब है। अल्लाह ताला ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ हूं, ला तहज़न इनल्लाह माना वह हुआ मैकुम, अल्लाह ताला हमारे साथ है, मोमिनीन के साथ है, इंसान के साथ है, इल्म के साथ, इल्म के साथ मदद के साथ, अल्लाह तबारक व तआला इहाता के साथ, मखलूक के साथ है। यही हमारा मनहज है कि अल्लाह ने जिन चीजों को साबित किया है हम साबित करेंगे, और जिन चीजों से अल्लाह तबारक व तआला ने रोका है उसे हम रुक जाएंगे। अल्लाह ने कहा लैस कमिस्लिही शई, अल्लाह ताला की तरह कोई नहीं, हम कहेंगे कि अल्लाह की तरह कोई नहीं है। अल्लाह ने कहा कि मेरा हाथ है, तो हम कहेंगे अल्लाह ताला का हाथ है, अल्लाह ताला के कदम है, अल्लाह ताला का वजह है, चेहरा है। अल्लाह ने जिन जिन चीजों को साबित किया उन चीजों को हम अल्लाह के लिए साबित करेंगे, और उसमें से जर्रा बराबर किसी चीज का इनकार नहीं करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, हदीस में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है कि मूसा अलैहिस्सलाम के पास मलकुल मौत आए, और मूसा अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज करने के लिए इंसानी शक्ल में अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को या मलकुल मौत को एक चाटा लगा दिया। हमारा ईमान हुआ है सही सनद के साथ कुरान में, और सही सनद के साथ हदीस में जो चीज साबित है अल्हम्दुलिल्लाह, हम उन तमाम चीजों को साबित करेंगे। उसके अलावा हमारा ईमान होगा फरिश्तों पर, हमारा ईमान होगा ये कि फरिश्ते देखते नहीं कहां है क्या है इतने साथ, नहीं कुरान में आ गया, यही हमारा मनहज काफी है साबित करने के लिए, काफी है साबित करने के लिए। अल्लाह के तमाम रसूलों पर हमारा ईमान, अल्लाह ताला की तमाम किताबों पर हमारा ईमान, एक किताब का भी हम इनकार नहीं करेंगे। कुरान और हदीस में जो भी ईमानियात है उन चीजों को मिन वाम अल्लाह तबारक व ताला, अल्लाह तबारक व ताला के लिए हम साबित करेंगे। यही अकीदा है मेरे भाइयों। तकदीर पर ईमान, यौम आखिरत पर ईमान, मौत पर ईमान, अजाब कब्र पर ईमान, नईम कब्र पर ईमान, फरिश्ते कब्र में आएंगे सवाल करेंगे उस पर हमारा ईमान कैसे, ये अल्लाह तबारक व तआला जानता है, हमें कैफियत मालूम नहीं है। जन्नत है, जहन्नम है, सूर है, सिरात है, कंतरा है, हिसाब किताब है, मीजान है, पलरे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने जिन जिन चीजों को कुरान करीम के अंदर साबित किया है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन जिन चीजों को अपने हदीस में सही सनद के साथ जो हदीस है, चाहे वह हदीस मुतवातिर हो, हदीस आहद हो, जो भी अल्लाह ने अपने लिए और अपने बंदों के लिए जो चीज भी, जो ईमानियात भी साबित किया, हमारा ईमान होगा। यही अकीदा है मेरे भाइयों। जो इसमें कामयाब हो गया, जो जिसने इन चीजों को साबित कर दिया, आमन्ना व सद्दकना, और वो क्या हो गया, कामयाब हो गया। ये बुनियादी चीज ये मनहज बनाइए। नबी ने कहा हां अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारा ईमान है।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं एक ही रात में इसरा और मिराज किया हूं। सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिहि लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहू। आपके जहन में, हमारे जहन में, आपकी अक्ल में, हमारी अक्ल में बात आए या ना आए, ईमान का तकाजा यह है कि आप कहें आमन्ना व सद्दकना। और कहा सहाबा किराम ने, अबू बकर रज़ी अल्लाह ने कहा था कि अगर ये काम, ये बात मेरे नबी कह रहे हैं, अगर इसरा और मिराज मेरे नबी ने कहा है, उनको हुआ है, नबी फरमा रहे हैं, तो मैं उसकी तस्दीक करता हूं। ये है तस्दीक। नबी कभी गलत नहीं कर सकते। कुरान में लायाती हिल बातिल, कुरान के अंदर बातिल नहीं, ला रैब फी, कोई शक नहीं है, कुल्लु मिन इंद रब्बिना, सब अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से है। यही तो अकीदा है मेरे भाइयों, यही ईमान है, यही असलुल उसूल है, यही लुब लुबाब है, खुलासा है। इसी के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया इकराम को भेजा, इसी के लिए, इसी अहम चीज के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने किताबें नाजिल फरमाई हैं। कोई भी मसला हो, अल्लाह ने साबित किया। जिन के बारे में अल्लाह ताला ने कहा जिन है, सूरतुल जिन कुरान करीम के अंदर मौजूद है, आप साबित करो कि जिन है। फरिश्ते हैं, इतनी बड़ी तादाद में फरिश्ते हैं, साबित करो। जो भी चीज कुरान करीम से और हदीस, सही हदीस से, सॉरी सही का शर्त लगाइएगा, सही सनद से हदीस हो, उस पर आपका ईमान हो, अकीदा हो, मजबूत हो, और यही आपका मनहज होना चाहिए, यही आपका तरीका होना चाहिए। हर हर मसाले में जो साबित है वो साबित है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फला काम किया है, सही हदीस से साबित है आपने किया है। फला नबी के बारे में अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहि सलाम के बारे में कहा कि 100 बीबियों से, 99 बीबियों से उन्होंने हमबस्तरी एक ही रात के अंदर की है, अब हमें शक नहीं करना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी चीजें बयान की है। मिसाल के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के बारे में बयान किया है, हमारा ईमान है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम महदी के बारे में बयान किया है, जिन औसाफ और जिन सिफात के साथ, हमारा ईमान है। यह नहीं कहना ये हुआ कैसे, ऐसा नहीं हो सकता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में बताया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने 3 मर्तबा झूठ बोला था, यह खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत, हमारा ईमान है। और झूठ बोला था कसदन नहीं, आमदन नहीं, बल्कि अपने आप को बचाने के लिए, अपनी बीवी को बचाने के लिए, अपने ईमान और अकीदे को बचाने के लिए, कत्ल से बचने के लिए अल्लाह के रसूल इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसा किया था। कुरान और हदीस में जो भी चीज है मिन वान, उसको आप मान लीजिए, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में जो चीज भी है उन तमाम चीजों को आप मान लीजिए। गैबियात को आप मान लीजिए, गैबियात जो चीज गैब है, जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है, उन तमाम चीजों पर आपका, हमारा इतकाद हो जाए, तो फिर क्या होगा मेरे भाइयों, आपका अकीदा मजबूत होगा, आप सही मुसलमान होंगे, और कभी भी आप डगमगाएंगे नहीं। पूरे बच्चे आपके एक्सीडेंट के शिकार हो जाए और आपका ईमान अल्लाह ताला पर हो कि वही वही जो चाहता है करता है। इब्राहिम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे इब्राहिम का इंतकाल हुआ, उसी दिन सूरज को ग्रहण लग गया, लोग चिल्लाने लगे, कहने लगे कि इब्राहिम की मौत की वजह से सूरज को ग्रहण लगा। नबी ने फरमाया ना, किसी की मौत से, किसी के हयात से, किसी के पैदा होने से सूरज को ग्रहण, ये अल्लाह ताला की एक निशानी है। 10 लोग फोन करेंगे, 1000 किस्म की, अगर आपका अकीदा सही है, 1000 किस्म की मुसीबतें आप पर आएंगी, बार बार आएंगी, बार बार आएंगी। अगर आपका अकीदा सही है तो आप ये कहेंगे कुल्लु मिन इंद रब्बिना, ये अल्लाह ताला की जानिब से है। कुछ भी हो जाएगा, मुसीबत के पहाड़ आप पर तोड़े जाएंगे, फिर भी आप कहेंगे हादा मिन अल्लाह ताला, ये अल्लाह ताला की, अल्लाह ताला के कजा और कदर की वजह, अल्लाह ने लिखा था, हो गया। मुसीबत के वक्त तकदीर का सहारा लीजिए, गुनाह करके तकदीर का सहारा लेना हराम है। ये बहुत सारी बातें थी कहने की, लेकिन मैं नहीं चाहता कि आप लोगों को बहुत ज्यादा परेशान करूं, बहुत देर से आप लोग बैठे हुए हैं। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को अपने अकायद सही करने की तौफीक अता फरमाए। और मैंने बताया आपको, बस ईमान लाना है, इनकार नहीं करना है, ईमान लाइए, इनकार नहीं। और ये इनकार में तमाम लोग बर्बाद हो गए। अल्लाह का हाथ नहीं हो सकता, क्यों? इसलिए हमारा हाथ है मेरे भाई, अल्लाह का हाथ है क्योंकि अल्लाह ने साबित किया है। लेकिन अल्लाह का हाथ अल्लाह की शाया निशान, और हमारा हाथ मखलूक का हाथ, अल्लाह हमारी शाया निशान। अल्लाह तबारक व तआला का भी इल्म है, हमारा भी इल्म है,
लेकिन अल्लाह तबारक तआला आलिमुल गैब व शहादा है, अल्लामुल गुयूब है, फर्क है मेरे भाइयों। आप जितना जानते मैं नहीं जानता, मैं जितना जानता आप नहीं जानते, मखलूक मखलूक में फर्क है, तो खालिक और मखलूक में बहुत ज्यादा फर्क है। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को, हम तमाम लोगों के अकायद को दुरुस्त कर दे, कोई भी कमी कोताही हो अल्लाह ताला उसको दूर कर दे। अल्लाह ताला हमें कुरान और हदीस को सही तौर पर जानने समझने और कुरान और हदीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ताला के शुक्रिया के बाद आप तमाम लोगों का दिल के नया खाने से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों की मेहनत और कोशिश से, बिलखुसूस हमारे भाई तफसीर भाई और अंजर भाई, इन दोनों की मेहनत और कोशिश से यहाँ तक पहुँचने का मौका मिला, आपके चेहरों को, खूबसूरत चेहरों को देखने का मौका मिला, कुछ बातें कहने की तौफीक मिली। और मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह आज के इस प्रोग्राम में हमारे फजीलतुल अख तारिक सौदागर और मौलाना अबुल कलाम आजा सलफ़ी और मैंने जो भी किया, इंशाअल्लाह आपके इल्म में इजाफा होगा। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला तू हमारी हाजिरी को कबूल फरमा। अल्लाह ताला जो कुछ भी हमने सुना है उसकी उन तमाम चीज़ों को के मुताबिक अकीदा और अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह तबारक व तआला हमें जो बीमार हैं उन्हें शिफा या आजिल अता फरमा, जो जो मोहताज हैं उनके मोहताज को दूर फरमा। अल्लाह तबारक व तआला हमें जो, अल्लाह तबारक व तआला हम अल्लाह ताला जो मजबूर हैं अल्लाह ताला उनकी मजबूरी को दूर फरमा। अल्लाह ताला जो बीमार है उन्हें शिफा या आजिल अता फरमा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना फिल आखिरति हसना क़िना अज़ाबन्नार। ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته।